अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा जो मसला था वो बहुत ज़्यादा ये टांग का था। तो इस मर्ज़ के लिए मैं काफ़ी डॉक्टरों के पास गया हूँ। तकरीबन कोई टेस्ट भी मैंने नहीं छोड़ा, लेकिन मुझे कहीं से आराम नहीं आया। तो फिर इधर मेरे अपना रावलपिंडी मैं भी रहता हूँ और मेरे कज़न हैं, उन्होंने पहले यहाँ से काम अपना करवाया था, यहाँ सीपीटी से वो ठीक हो गए थे। फिर कल वो मुझे लेके आए हैं, काफ़ी अभी मैं तकरीबन 100 में से 95% मैं ठीक हो गया हूँ। तो मेरा मैसेज यही है कि आप कहीं जाने की बजाय टेस्ट वगैरह करवाने के या एमआरआई या उधर लगाने की बेहतर है यहाँ पे आएँ और अपना इलाज करवाएँ। शुक्रिया।